क्या आप जानते हैं समुद्र की गहराई 10,000 मीटर से भी ज्यादा होती है, जहाँ कोई इंसान और पनडुब्बी तक का पहुँच पाना नामुमकिन है। तो आखिर समुद्र के बीचों बीच इन तेल निकालने वाली ऑयल रिग को कैसे लगाया जाता है, जो इस समुद्र की खतरनाक लहरों से भी हिलती तक नहीं है। और तो और कई जगह पर समुद्र के बीच में पवन चक्कियों को भी लगाया जाता है। तो क्या ये भी समुद्र के तल से जुड़ी होती है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, समुद्र के तल तक पहुँचना बहुत मुश्किल है, इसलिए इतना गहरा ढांचा बनाना तो नामुमकिन है। और जिन बड़े तेल के कुओं को आप देखते हो, वो तटीय किनारों के पास ही बनाए जाते हैं, जहाँ पानी की गहराई कुछ मीटर तक ही होती है। बल्कि थोड़ी ज्यादा गहराई में बनाई गई ऑयल रिग को पानी पर तैरता हुआ बनाया जाता है और इनको समुद्र तल से बांध दिया जाता है। लेकिन जहाँ समुद्र की गहराई कई किलोमीटर में चली जाती है, वहाँ किसी भी तरह का कुआं खोदना नामुमकिन हो जाता है।